A very good morning and jain to my dear students. Today, as you all know, that we are going to do the word problem. We have already completed change into centimeter. We have done convert into centimeter. Now today we will be doing the word problem of exercise 7.2. So be ready, students. Take out your book, right, and your notebook. Why I'm called saying that you have to take out your books? Because the questions are written there. So you can note down the questions properly from your book, and then we will do in the notebook, right? So keep your book and notebook with you all, and let's start the notebook work, okay? So now I'm sharing the screen. In your book, you have to open page 124. The questions are given there. So all of you open page 124. Okay? Alright. So now, I hope that everybody has taken out the books. Right? Page number, as I have told you, 124. So now, everyone in your notebook, write down exercise 7.2 heading. Here date, and then here question. Question number C we are doing. That is solve these, note down from the book, solve these word problems. Alright, so note it down. After that, you have to note down question number 1. That is our sports. Our sports teacher, all of you start writing with me. Our sports teacher bought. Kya lai? Bought means kharida. Thik hai? Our sports teacher bought. Bought means kharidna. So our sports teacher bought 18 meter and 60 centimeter of kya? Red ribbon. What he has purchased? Red ribbon. For Tagore house. Okay. Now as in our school, we have red house, blue house, green house. Sabke paas badges hote hai na. And that belt. So waise kisi school mein Tagore house tha. For Tagore house. Now. And 24 meter 30 centimeter of blue ribbon. Red ribbon Tagore house ke liye. And blue ribbon for Bharti house, write down, write in a good handwriting. What is the total length? Now what is the total length? Total means pura, total, kitna hua total, total length of the ribbon he bought. Unhone total kitna ribbon kharida. Theek hai? Now understand the question. Our sports teacher bought 18 meter 60 centimeter of red ribbon. Unhone do tarah ke ribbon kharide. Ek red kitna tha? 18 meter 60 centimeter. Kis house ke liye? Tagore house. Dusra unhone kharida tha blue ribbon. So red ribbon and blue. ब्लू रिबन कितना लिया? भारती हाउस के लिए 24 मीटर 30 सेंटीमीटर. नाउ द टोटल नंबर, मतलब टोटल कितना उन्होंने रिबन लिया, दैट वी हैव टू फाइंड आउट. व्हाट इज द टोटल लेंथ, कितनी लंबी उन्होंने रिबन खरीदी दोनों मिला के, रेड एंड ब्लू दोनों को हमें क्या करना है, मिलाना है, जोड़ना है, टोटल करना है. टोटल मीन्स वी हैव टू सम अप, वी हैव टू एड बोथ, राइट? समझ में आया क्वेश्चन? सो नाउ we will be doing the solution in the, I'm doing in the next page. You have to do there only. Okay. Now I'm showing you how to do. Now see here. You can see here my notebook. Dekho pehle kya likha hai? Question. Question ke niche solution. You can see this. Kaise kiya hai? Pehle question heading hai. Heading ke baad question hai. Question ke baad solution. In this way you have to do in your notebook. So everyone do in this manner, okay? I hope that all of you have written the question, right?
इफ नॉट रिटन राइट फास्ट बिकॉज नाउ वी नीड टू राइट द सॉल्यूशन. सो दिस वॉज द क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हो गया एंड नाउ आई एम राइटिंग द सॉल्यूशन. अब फॉर एग्जाम्पल आपकी नोटबुक ऐसी है, ठीक है, तो मैं एक बार इसमें भी बता देती हूँ कि आपको करना कैसे है वर्क. ऑल राइट, आई एम शोइंग यू ना. फॉर एग्जाम्पल ये आपकी नोटबुक है, आप यहाँ लिखोगे क्या डेट, यहाँ पे एक्सरसाइज 7.2, ठीक है ना. क्वेश्चन नंबर सी की हेडिंग ऐसी होगी, जैसे मैं लिख रही हूँ ऐसे ही नोटबुक में आपको करना है, सॉल्व दीज वर्ड प्रॉब्लम्स, ठीक है, ये हो गया. आफ्टर दैट यू हैव टू राइट क्वेश्चन नंबर वन, दैट इज आवर स्पोर्ट्स टीचर. जैसे मैंने क्वेश्चन पूरा लिखा है वैसे यहाँ लिखेंगे, फिर सॉल्यूशन आई एम राइटिंग इट, देन यू ऑल्सो कंप्लीट इट विथ मी. जैसे मैं लिख रही हूँ सेम मैनर, गॉट इट. नाउ रेड रिबन फॉर टैगोर हाउस, टैगोर हाउस के लिए, ओके. नाउ एंड 24 मीटर एंड 30 सेंटीमीटर ऑफ ब्लू रिबन फॉर भारती हाउस. अब क्या पूछा है, व्हाट इज द टोटल लेंथ, व्हाट इज द टोटल लेंथ ऑफ द रिबन्स ही बॉट. अब इसके नीचे हम क्या करेंगे, वी विल राइट हियर सॉल्यूशन. ऐसे स्टार्ट करेंगे लाइक लेंथ ऑफ रेड रिबन. आई एम राइटिंग ऑन अ फेयर पेज, मैं बस ये आपको सिखाना चाहती हूँ कि आपको करना कैसे है. यहाँ पे आप लिखोगे मीटर, यहाँ लिखोगे सेंटीमीटर. सो लेंथ ऑफ रेड रिबन कितनी दी है, 18, ठीक है, कितनी दी है 18 मीटर एंड 60 सेंटीमीटर. फिर क्या लिखोगे आप नेक्स्ट लाइन में, लेंथ ऑफ ब्लू रिबन, ठीक है, लेंथ ऑफ ब्लू रिबन कितनी दी है 24 मीटर एंड 30 सेंटीमीटर. नाउ ऐड, यहाँ पे एडिशन होगा और लिखेंगे हम यहाँ पे टोटल लेंथ ऑफ द रिबन एंड देन यहाँ पे होगा आंसर, लास्ट लाइन में आंसर लिखेंगे, ठीक है. इस तरह से करना है, आई एम राइटिंग हियर सो दैट आपको सॉल्यूशन प्रॉपरली दिखाई दे. सो आई एम राइटिंग सॉल्यूशन हियर. सबसे पहली लाइन है, सबसे पहले हमें लिखना है लेंथ ऑफ कौन सा रिबन, रेड रिबन. रेड रिबन कितना बड़ा दिया हुआ है, 18 मीटर एंड 60 सेंटीमीटर. ऊपर ये यूनिट लिखना इज मस्ट ताकि आप भूलो ना. नेक्स्ट, लेंथ ऑफ ब्लू रिबन, लेंथ ऑफ ब्लू रिबन दैट इज 24 एंड 30. नाउ एड ऑल टुगेदर, क्या करना है हमें, निकालना है टोटल लेंथ ऑफ द रिबन्स. सो लेट्स एड इट, 0 प्लस 0 इज 0, 6 प्लस 3 9, 8 प्लस 4 12, कैरी 1, कैरी आप ऐसे लिखोगे, 2 प्लस 1 3 एंड 4. सो व्हाट वी हैव गॉट, 42 मीटर एंड 90 सेंटीमीटर, वी गॉट इट. ये मीटर में आएगा, ये सेंटीमीटर. सो नाउ द आंसर, एक लाइन छोड़ के आंसर लिखेंगे, ठीक है, लीव वन लाइन एंड देन राइट आंसर. द टोटल length of the ribbons he bought is kitna tha, 42 meter and 90 centimeter. So write down everyone, note it down fast students. Aur kaise karna you know na, I have shown you here. आंसर लिखने के लिए एक लाइन छोड़ के करेंगे, ओके. सो राइट इट डाउन इन योर नोटबुक, बहुत ही सुंदर राइटिंग में आपको लिखना है, ओके. सो नोट इट डाउन एंड देन वी विल बी डूइंग वन मोर क्वेश्चन, ओके.
सो कंप्लीट इट फास्ट. ऑल राइट, सो आफ्टर डूइंग दिस वी विल बी डूइंग द नेक्स्ट क्वेश्चन. आई होप स्टूडेंट दैट यू हैव अंडरस्टूड. क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन वॉज वेरी सिंपल. देयर वॉज अ स्पोर्ट्स टीचर, ही हैज ब्रॉट टू टाइप्स ऑफ रिबन, वन वॉज रेड सेकेंड वॉज ब्लू. रेड उसने टैगोर हाउस के लिए लिया, ब्लू उसने भारती हाउस के लिए लिया, और पूछ रहा है कि टोटल उसने कितना लेंथ लिया. तो वी हैव टू जस्ट ऐड, मीटर को मीटर के कॉलम लिखेंगे, सेंटीमीटर को सेंटीमीटर के कॉलम में लिखेंगे. डोंट इंटरचेंज, वरना क्वेश्चन गलत हो जाएगा आपका. ओके, एंड देन ऐड. Now we will be doing the next question, that is question number 3, the sun apartment. See your books and let's start doing that, okay? I hope that you have completed the first question. Question was this, our sports teacher, and this is the solution, right? So complete it and then we will be doing now this next question. Next question hum second page mein karenge. You have to do here, I'm showing you. Question number 2 likhoge aap new page mein. ठीक है, एक्चुअल में दिस इज क्वेश्चन नंबर 3 इन योर बुक, सो यू कैन राइट क्वेश्चन 3 ऑल्सो, और अदरवाइज यू कैन राइट 2, दैट्स योर विश. बट एक्चुअल में दिस इज योर क्वेश्चन नंबर 3 इन बुक, सो आप क्वेश्चन नंबर 3 ही मेंशन करो, ओके, ताकि आप कंफ्यूज ना हो. सो लेट्स स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3. क्वेश्चन बोल रहा है द हाइट, आई एम राइटिंग हियर ओनली इन दिस, ओके. So all of you write with me, the height of sun apartment. Sun apartment क्या है? एक building का नाम है. आपने देखा ना, बहुत लंबी लंबी buildings बनी होती है, उनके नाम कुछ ना कुछ तो होते ही है, like Surya Mansion, like other Vinayak apartment. इसी तरह से the sun apartment is, अब वो कितना लंबा है, ठीक है, हम लोग अभी लेंथ पढ़ रहे हैं तो लंबाई में होती है ना बिल्डिंग. सो द हाइट ऑफ सन अपार्टमेंट इज 30 मीटर. कितनी लंबी है? 30 मीटर एंड 75 सेंटीमीटर, ये उसकी हाइट है, ओके. द हाइट ऑफ स्टार अपार्टमेंट, देयर आर टू बिल्डिंग्स, एक है सन अपार्टमेंट, दूसरी है स्टार अपार्टमेंट, ओके, सन अपार्टमेंट एंड स्टार अपार्टमेंट. सो इज कितना है? 17 मीटर एंड 18 सेंटीमीटर. अब हमें हाइट सन अपार्टमेंट की पता चल गई और स्टार अपार्टमेंट की भी पता चल गई. क्वेश्चन बोल रहा है व्हाट इज द डिफरेंस. डिफरेंस का मतलब आप सबको पता है, आई हैव मेड इट क्लियर. टोटल का मतलब होता है एड, डिफरेंस मीन्स यस सब्ट्रैक्ट. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन, डिफरेंस मीन्स हमें क्या करना है, क्वेश्चन में सब्ट्रैक्शन. बिटवीन द हाइट्स ऑफ द टू बिल्डिंग्स ये क्वेश्चन है, ओके. नाउ सॉल्यूशन, ना सॉल्यूशन, वी विल स्टार्ट द सॉल्यूशन इन द नेक्स्ट लाइन. अब क्वेश्चन समझ में आया, देर आर टू बिल्डिंग्स, एक का नाम है सन अपार्टमेंट, दूसरे का नाम है स्टार अपार्टमेंट. एक की हाइट दी है 30 मीटर 75 सेंटीमीटर, दूसरे की हाइट है 17 मीटर 18 सेंटीमीटर. ना क्वेश्चन बोल रहा है व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द हाइट्स ऑफ टू बिल्डिंग, इन दोनों बिल्डिंग की हाइट में कितना डिफरेंस है. तो हम क्या करेंगे, जिस बड़ी होगी, जिसकी हाइट लंबी होगी, हम उसमें से दूसरे को सब्ट्रैक्ट करेंगे. तो सन अपार्टमेंट इज बिगर, यू कैन सी 30 मीटर है, तो सन अपार्टमेंट में से हम स्टार अपार्टमेंट को क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट, ओके. सो लेट्स ट्राई राइटिंग हियर, द हाइट ऑफ, ऐसे लिख देंगे हम पहले, उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे हम क्या, मीटर, और यहाँ लिखेंगे हम सेंटीमीटर, ओके. I will be writing in the fresh page also the solution, so don't worry. Sun apartment, I'm showing you this ताकि आपको पता हो कि कैसे आपको अपनी कॉपी में लिखना है. The sun apartment, the height of sun apartment is how much? 30 meter and 75 centimeter.
फिर ये द हाइट ऑफ कॉमन हो गया, द हाइट ऑफ स्टार अपार्टमेंट, स्टार अपार्टमेंट इज कितना है 17 मीटर एंड 18 सेंटीमीटर. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू फाइंड आउट द डिफरेंस. क्या निकालना है हमें, डिफरेंस. द डिफरेंस इज, द डिफरेंस इज कितना है, यू हैव टू सब्ट्रैक्ट एंड राइट, और एक लाइन छोड़ के फिर हम आंसर लिखेंगे. समझ में आया कॉपी में वर्क कैसे करना है? इन दिस वे यू नीड टू डू द वर्क इन योर नोटबुक. ऑल राइट, सो आई एम राइटिंग इन द फ्रेश पेज सो दैट आप इसको क्लियरली नोट डाउन कर सको. आई एम राइटिंग द हाइट ऑफ, सिर्फ सॉल्यूशन में लिख रही हूँ. ओके, यहाँ पे लिखोगे आप मीटर और सेंटीमीटर. द हाइट ऑफ सन अपार्टमेंट, सन अपार्टमेंट इज एंड स्टार अपार्टमेंट इज. ओके, दोनों की हाइट लिखेंगे हम 30, 75, 17, 18. नेक्स्ट लाइन में हम डिफरेंस निकालेंगे. द डिफरेंस इज, सो डिफरेंस निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट और एक लाइन छोड़ के हमें क्या लिखना है, आंसर. नाउ सब्ट्रैक्ट, 15 माइनस 8 इज 7, 6 माइनस 1 इज 5, नेक्स्ट 10 माइनस 7 इज 3, एंड हियर इट बिकम्स 2, 2 माइनस 1 इज 1. सो हमें मिल गया कितना डिफरेंस है, 13 मीटर एंड 57 सेंटीमीटर. सो द आंसर विल बी द डिफरेंस बिटवीन, द डिफरेंस बिटवीन द टू बिल्डिंग, बिटवीन द हाइट्स ऑफ द टू बिल्डिंग्स. हम क्या लिख रहे हैं, दोनों बिल्डिंग्स की डिफरेंस हाइट का, बिल्डिंग्स इज 13 मीटर एंड 57 सेंटीमीटर. ऑल ऑफ यू नोट इट डाउन, बहुत ही अच्छी राइटिंग में आपको नोट डाउन करना है. ओके, नोट इट डाउन स्टूडेंट्स, एवरीवन नोट इट डाउन. आपकी नोटबुक में ऐसा दिखना चाहिए वर्क, राइट? सो व्हाट वी हैव गॉट द आंसर, 13 मीटर एंड 57 सेंटीमीटर. लास्ट में हमें यहाँ पे आंसर भी मेंशन करना है. गॉट इट? सो कंप्लीट ऑल ऑफ यू दिस वर्क. सो आई होप दैट यू हैव नोटेड डाउन दीज क्वेश्चंस, राइट? ओनली 2 क्वेश्चन टुडे. एंड डोंट वरी इफ योर वर्क इज पेंडिंग, वी विल, यू हैव टू गेट दैट इन द PDF इन द EduNext ऐप, योर स्कूल ऐप. सो नॉट टू वरी अबाउट, यू कैन कंप्लीट योर वर्क फ्रॉम देयर. बट Try to do with me only because I'm doing it very slowly, so you can do with me right now. Okay, so complete it students and let me talk to you first. So did you understand the both the question? Second question kya tha hamara? There are two buildings, dono ki height mein bahut difference hai. Ek maan lo itni lambi hai, dusri itni choti hai. So dono ke jo height mein difference hai, like ab yahan se yahan tak ki jo difference hai, वो हम कैसे फाइंड आउट करेंगे. तो क्वेश्चन हमारा ये था कि उन दोनों में कितना डिफरेंस है. तो क्या कर सकते हैं, जो लंबी वाली बिल्डिंग है उससे छोटी वाली बिल्डिंग को हम सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, है ना? दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वी विल गेट दैट डिफरेंस कि कितना डिफरेंस है. सो वी हैव फाइंड इट आउट, फर्स्ट वॉज एडिशन, सेकेंड वॉज सब्ट्रैक्ट. सो क्वेश्चन को इस तरह से हमें समझना होगा कि क्या बोल रहा है. जब बोल रहा है टोटल पूरा, मतलब जब हमें सब कुछ निकालना है एड ऑन करके, सो देन वी यूज टू डू एडिशन. जब पूछा डिफरेंस, दोनों में कितना डिफरेंस है, दैट मींस इट्स वेरी इजी. यू हैव टू अंडरस्टैंड डिफरेंस का मीनिंग सब्ट्रैक्ट होता है, अदर नेम इज डिफरेंस. सो यू हैव टू सॉल्व अकॉर्डिंग टू दैट. डिड यू गॉट इट? ऑल राइट, सो नाउ कंप्लीट योर नोटबुक वर्क एवरीवन. ओके, and complete it and then we will discuss next exercise on the next day, that is mass. We are going to study mass or weight. Length we have already completed, length pura humne complete kar liya, conversion seekh liya, puri unit samajh li, word problem kar liya. Now it's time for weight. So kal se start karenge hum weight. After weight
वी विल डू कैपेसिटी. सो सीक्वेंस में चलेंगे. आई एम डूइंग इट वेरी स्लोली ताकि आप बहुत आराम से इसको समझ सको. राइट, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे स्टूडेंट्स. बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे.